हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही अच्छी सर्दी जुकाम बुखार के लिए बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी लेके आई हूँ। तो ये है सर्दी जुकाम बुखार के लिए बेसन का शीरा। बेसन का शीरा तो इसको हम रनी ही पियेंगे तो जो भी आपको कोल्ड कफ है वो इससे बहुत ही जल्दी दूर हो जाता है। तो ये मेरी बहुत ही पुरानी रेसिपी है। जब भी मेरे बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है तो मैं ये बनाकर देती हूँ और बच्चे जल्दी से ठीक हो जाते हैं। तो बहुत ही जल्दी मेरे चैनल पे आने वाली है, तो देखना ना भूलें।